अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब खैर व आफ़ियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे ओप्पो A12 में कीबोर्ड साउंड ऑन करने का तरीका। पहले मैं आपको चेक करवा देता हूँ कि जो मैसेज टाइपिंग करते हैं वहाँ पे कीबोर्ड होता है। यहाँ आप देख सकते हैं इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा। तो आपने ये कैसे इसे साउंड को ओपन करना है, आप सबसे पहले आप सेटिंग में आ जाएं। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है एडिशनल सेटिंग। मैं यहाँ पे निशान लगा के भी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर आपने ये लिखा हुआ है कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। फिर आपने जिस जगह ये मैं निशान लगा रहा हूँ यहाँ पे आपने क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। फिर आपने यहाँ पे निशान लगाया है, इस जगह आपने क्लिक करना है। निशान मैं इस वजह से लगाता हूँ ताकि कोई नया बंदा हो उसको कोई मुश्किल पेश ना आए, आसानी से वो लगा सके। और उसके बाद आप इसे इस तरह ऊपर कर दें। यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ है साउंड ऑन यहाँ पे। तो आपने ये जो बटन आपको नज़र आ रहा है आपने इसे ऑन कर देना है। अब मैंने इसे ऑन कर दिया है। अभी मैं इसे बैक करता हूँ, मैं आपको चेक करवा देता हूँ। फिर आप जब टैपिंग करेंगे तो यहाँ पे साउंड ओपन हो गया है।